2016 में सैटेलाइट ने अंटार्कटिका में एक बहुत ही हैरत अंगेज मंजर कैप्चर किया। पिघलती हुई बर्फ के अंदर से यहाँ पिरामिड जैसे स्ट्रक्चर को उभरते हुए देखा गया। इस फोटो ने जियोलॉजिस्ट में एक नई बहस छेड़ दी। इसकी चारों साइड एग्जैक्टली ऐसी ही दिखती है जैसे इजिप्ट यानी मिस्र के पिरामिड्स की है, और एक एक साइड एग्जैक्टली 2 किलोमीटर बड़ी है। रेफरेंस के लिए आपको बताते चले कि गीजा के सबसे बड़े पिरामिड की साइड्स सिर्फ 750 फीट या फिर 220 मीटर ही हैं। इस बात के ज्यादा चांसेस है कि ये कोई नेचुरल फॉर्मेशन नहीं बल्कि किसी सिविलाइजेशन के हाथों बनाए गए पिरामिड्स है। और अगर वाकई ये किसी ने बनाए हैं तो फिर ये भी मुमकिन है कि इतने बड़े अंटार्कटिका में और भी कई पिरामिड्स होंगे या उनसे रिलेटेड सीक्रेट बर्फ के अंदर ही दफन होंगे। अब अगर एक सेकंड के लिए इस थ्योरी को मान ले तो हमारे जहन में बहुत सारे सवाल जन्म लेते हैं कि आखिर वो कौन लोग